हे एवरीवन, तो चलिए आज की वीडियो में सीखते हैं पटाखे, रंगोली और दिया को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो फर्स्ट है पटाखा, और पटाखा को हम इंग्लिश में कहते हैं फायर क्रैकर, फायर क्रैकर्स। देन नेक्स्ट है आतिशबाजी, पटाखे से जो हम आतिशबाजी करते हैं उसे हम इंग्लिश में फायर वर्क्स कहते हैं, फायर वर्क्स। देन रंगोली, रंगोली को हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही रंगोली कह सकते हैं। देन नेक्स्ट हमारा वर्ड है दिवाली या फिर दीपावली, जिसे हम इंग्लिश में फेस्टिवल ऑफ लाइट्स कहते हैं, फेस्टिवल ऑफ लाइट्स। देन दिया, और दिया को हम इंग्लिश में कहते हैं लैम्प, लैम्प क्योंकि हम दिवाली में दिया जलाते हैं तो उसे हम लैम्प कहेंगे। देन मिट्टी का दिया, और मिट्टी का दिया को हम इंग्लिश में कहते हैं अर्दन लैम्प, अर्दन लैम्प। सो दैट इज़ इट फॉर टुडे एंड सब्सक्राइब फॉर मोर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।